Welcome to his life. Today's headline is concern over killing of birds at Jatinga. Jatinga, which is famous for mysterious bird phenomena, has become a mass bird killing place on yesterday night, reportedly encouraged by one Mr Ananda for his documentary film alleged bird lovers of the state as well as the people of Dima Hasao. Only on yesterday, the villagers at the behest of documentary maker who has engaged one foreigner to videograph the killing of birds, more than few hundred birds were killed in exchange of money provided by the filmmaker Mr Ananda. The Protection Force of Forest and Environment Department, after receiving the information of killing birds, immediately rushed to the spot and rescued few live birds and released them. According to ACF Tuhin Langthasa in charge Protection Force this yesterday, the highest number of birds visited Jatinga but got killed as one Mr Ananda, introduced as the documentary filmmaker, encouraged the villagers to light up and to attract birds, though there has been prohibition of using lights during the period when the birds visit the place at Jatinga. 22 तारीख रात को at around 10:30 to 11 हमको ये खबर मिला है कि जटिंगा विलेज को वहाँ पे बर्ड फेनोमेनन हो रहा है और चिड़िया बहुत सारा आ रहा है और चिड़िया कुछ मार भी रहा है। तो उसके वजह से हम लोग ने साथ साथ अपना पेट्रोलिंग स्टाफ के साथ में हमने पेट्रोलिंग ड्यूटी किया। तो वहाँ पे तो कुछ गांव वाला चिड़िया को मार रहा था। तो उसके बाद हम साथ साथ में इन लोग जो मार रहा था उन लोग एप्रीहेंड करने के लिए भेजा। तो गया तो जाके उन लोग तो भाग गया, जो चिड़िया मार रहा था उन लोग को पकड़ नहीं पाया और हम लोग ने 9 बॉडीज़ हम लोग ने चिड़िया का जो 9 बॉडीज़ हम लोग ने रिकवर किया। उसके बाद हम लोग लेके वापस आ गए बॉडी और बैम्बू पोल्स। तो उसके आते वक्त कुछ स्टोन पेल्टर्स उसके ऊपर कुछ पत्थर भी मारा है, पत्थर मार के तो उसके वजह से हम लोग भी ज़्यादा ड्यूटी नहीं करें, वापस आ गए। अकॉर्डिंगली उसको हम लोग FIR दे दिया हाफलोंग पुलिस थाना में। ये सब चीज़ें हो रहा है और वो उसका FIR का ड्यू कोर्स ऑफ एक्शन लेने के लिए दिया है। इसमें कोई बाहर का आदमी कुछ इन्वॉल्व है नहीं? बाहर का आदमी का इन्वॉल्वमेंट डायरेक्टली वो फेनोमेनन में चिड़िया मारने वक्त तो हमको कोई नहीं देखा है बाहर का आदमी को, लेकिन जो अननोन वहाँ का सोर्सेस से हमको सुनाई दिया है कि चिड़िया मारने के लिए कुछ ब्राज़ीलियन एक है और एक जटिंगा टी एस्टेट का मालिक का बेटा, वो क्या आनंदो चैटर्जी ना बैनर्जी, वो पैसा देके इंस्टिगेट कर रहा था कि जो कोई भी उन लोगों को चिड़िया उठा के देगा, चिड़िया का फ़ोटो पकड़ के और फ़ोटो उठा के देगा, इन लोगों को 1000 रुपये या कुछ फाइनेंशियल बेनिफिट्स कुछ देगा। वो चीज़ बोला गया है सुनने में जो आया है। तो आप लोग अभी क्या इन्वेस्टिगेशन किस तरह से कर रहे हैं? हम लोग इन्वेस्टिगेशन हम लोग पुलिस के ऊपर दिया गया है। अभी पुलिस का वो जो अभी अकॉर्डिंगली पुलिस का जो रूल का हिसाब से और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर जो रूल है वही अकॉर्डिंगली वो एक्ट करेगा, पुलिस ही मतलब करेगा। Following continuous awareness drive, the killing of birds had come down remarkably, but yesterday's incidents compelled the people of Dima Hasao to express serious concern over the yesterday's killing and requested the authority to take necessary action against the man who encourages the villagers to kill the birds in hundreds. Dima Hasao Deputy Commissioner Divya Hazarika, when contacted, expressed concern and assured to take necessary actions. Meanwhile, an FIR also lodged at the Haflong police station, it is learned. Mass killing of birds on Sunday night at Jatinga in the name of film attracted wide condemnation and criticism. The Hills Live talked to several officials who have exposed many things about the killing of birds, which was brought down remarkably. जो किया तो लोग लाइट जला के रखा था, तो हम बोला लाइट तो बुझाओ, हम लोग ड्यूटी करता है हमें लाइट मत जलाओ बोला। तो वो तो बोला नहीं हम लोग हमारे पास परमिशन है, हम DC से परमिशन लिया है, द्वारा से परमिशन लिया है, CM से परमिशन लिया है। तो हम लोग बोला हम लोग CM का हम लोग अपनी नहीं, हम लोग ट्विन सर का अपनी है, तो हम लोग को ट्विन सर का परमिशन लगेगा बोला। कौन से बोला है बात? वो एक तो इंग्लिश में नहीं रहा और एक तो चटर्जी बंगाली अपनी है। अच्छा हाँ, साथ में खसिया लड़का 2-3 तो है। अच्छा हाँ, जॉन लोग। उसके बाद में हम लोग बोला हम लोग को ट्विन का परमिशन लगेगा बोला, रेंजर का परमिशन लगेगा बोला। तो बोला नहीं हम लोग रेंजर को बोल दिया, ऑलरेडी बोल दिया, सब बोल दिया बोला। हाँ तो आप लोग का नाम लिखो,
आप लोग इतना बोलते हैं आप लोग नाम लिखो बोला, तो हम लोग नाम लिखा, हम लोग टेलीफोन नंबर, हम लोग को टेलीफोन नंबर मांगा, टेलीफोन नंबर दे दिया। हाँ, हम रहा और कमेंट रहा 2 आदमी रहा, तो हम लोग टेलीफोन नंबर भी दे दिया। कल में आप लोग का मोबाइल में हम लोग का वाटर आ जाएगा बोला। उन लोग एक्चुअली में क्या करता रहा टीम में? वो लोग कैमरा लेता रहा, पाखी भी मारा नहीं, पाखी भी मारता रहा। अच्छा, और बहुत आदमी है, 20-25 आदमी है लोग। पाखी मारने वाला लोग पार्टी दूसरा है, वो लोग खसिया लड़का लोग है। हाँ, और वो लोग लाइट जला के कैमरा लेता है। हाँ, और वो लोग बाकी लोग नीचे में पाखी मारता है। अच्छा। इसमें बहुत चिरा मरा तो नहीं बोलेगा, लेकिन कुछ नंबर था 9-10 को। तो कोई बाहर से आया 2 आदमी ऐसे टूरिस्ट, कोई लोकल आदमी जातिंगा इल्लू आदमी को बोला कि चिरा पकड़ के फोटो खींच के दीजिए, आपको कुछ टिप्स देगा। ये वजह से इल्लू कुछ हुआ था। बाद में हम लोग का परमानेंटली प्रॉपरली इफेक्टिवली हमारा रेंज ऑफिसर हाफलोंग रेंज के थ्रू इसका स्टाफ लोग ड्यूटी कर रहा है राउंड द क्लॉक। इसमें तो कोई ऐसा डिस्टर्बेंस नहीं था, लेकिन उस दिन को 2 आदमी से टूरिस्ट आने का वजह से कुछ लोकल आदमी को कुछ लोग इंस्टिगेट करा बोलेगा, इन लोग को यही वजह से चिड़िया लोग कहना तो मोड़ाया। तो इसी के बारे में रेंज आपको हाफलोंग रेंज का जो इंचार्ज है ACF तुहिन लांगथासा, वो हमको रिपोर्ट दिया, तो FIR भी दिया हुआ है। तो उसके बारे में हम लोग डिपार्टमेंटली हम लोग देना सकता है, हम लोग ओढ़ने के लिए हम लोग स्टेप ले रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी मॉर्निंग में डिस्कस करा, तो ये बताया कि 144 इम्पोज भी कर कि पब्लिक को सबको अवेयरनेस कैंपेन कराएगा कि नेक्स्ट टाइम में सब नहीं करना। और कोई भी नहीं था, ये फर्स्ट टाइम ही हुआ इस इंसिडेंट। इसमें लॉ एंड ऑर्डर तरफ से दूसरा बात है, लेकिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तरफ से कोई लैप्स नहीं है, लोग पूरा ड्यूटी कर रहा है। स्टाफ लोग परमानेंटली 8-9 उसी एरिया में ड्यूटी कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे तो हम लोग टैकल हो रहा है, कंट्रोल में है। आपका कहने का मतलब जो टूरिस्ट जो आया, टूरिस्ट से मतलब कन्विंस करके उन लोगों को ऐसा कर जितना एक जतिंगा का आदमी को बोला कि एस अकॉर्डिंग टू माय ऑफिसर लोग वजह से कुछ पब्लिक का कुछ इंटरेस्ट था, कुछ मिलेगा ये करके देने से। एक तो था फॉरेनर जैसे ब्राज़ीलियन, वो फॉरेस्ट का जो हमारा स्टाफ जो ड्यूटी कर रहा है, इन लोग को उधर ब्लॉक भी मारा हुआ, हम परमिशन लेकर आए सब खींचने के लिए, एक वीडियो लेने के लिए, एक फिल्म शूटिंग करने के लिए। हाई लेवल से हम ऑर्डर लेकर आए, परमिशन है मेरे पास में। हम लोग कोऑपरेट नहीं करेगा, आप लोग को दिक्कत होगा ना। तो भी जो स्टाफ पोस्टिंग कर रहा है ड्यूटी में, लोगों को भी एकदम बोला है, सब चीज़ की वजह से कुछ डिस्टर्ब हुआ था।